अनाया, आज हम सारे चेयर पे बलून पॉपिंग गेम करेंगे, ठीक है? ठीक है मम्मा। इनमें से कोई बलून खाली है और किसी में पानी है। देखते हैं किसके हिस्से में पानी वाले आएंगे। ओके। चलो सारे इस साइड आ जाओ। अब सबसे पहले दादा की बारी। बच गए दादा तो। अब मम्मा की बारी। चलो अनाया, अब हम दोनों की बारी। नहीं नहीं पापा, मुझे नहीं बैठना। चलो अब दादी की बारी। दादी ध्यान से। हमारे साथ